ये लड़का बड़ी चालाकी से लड़की को प्रेग्नेंट किट देकर लड़की के कान में पाइप लगाकर कहता है, ये किट तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने भेजी है, तुम चेक करके शाम को बता देना। उसके बाद लड़की का बाप गाड़ी लेकर लड़की को घर ले जाता है। तब लड़की उतरकर बोलती, पापा हम तो कपड़े लेने जा रहे थे, आप वापस घर क्यों ले आए? तब लड़की का बाप बोलता, बेटी तुझे उन कपड़ों की नई शादी के जोड़े की जरूरत है, मैंने तेरी शादी फिक्स कर दी और तेरी शादी करवाऊंगा। तब लड़की, क्या मेरी शादी? अभी मेरी उम्र ही क्या है? तब बाप बोलता, तेरी उम्र तो ये रखने की भी नहीं है। तब लड़की बोलती, ये तो अपने पड़ोसी की आंटी की है, उन्होंने मुझे चेक कराने के लिए दी थी। तब लड़की बाप ने जो बोला सुनने से पहले जो महादेव के सच्चे भक्त हैं, वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखें। लास्ट में लड़की का बाप बोलता, तेरे बॉयफ्रेंड के दोस्त ने मुझे सब कुछ बता दिया है और तेरी शादी कल्लू हलवाई के बेटे के साथ करवाऊंगा, और लड़की को ले जाता है।